गुजरात के एक शख्स ने पक्षियों के लिए एक ऐसा घर बनाया है जिसमें बड़े बड़े इंजीनियरों और कलाकारी को भी पीछे छोड़ दिया है। गुजरात के एक छोटे से गांव के रहने वाले भगवान जी भाई ने शिवलिंग आकार के पक्षी घर बनाया है, जिसमें उन्होंने 2500 पानी भरने वाले मटकों का उपयोग किया है और उन मटकों को जोड़ने के लिए एक विशेष प्रकार का गैल्वेनाइज पाइप का उपयोग किया है। इस चिड़ियाघर पर उन्होंने 20 लाख रुपये खर्च किया और अपनी मेहनत से खुद इस चिड़ियाघर को बनाया है। भगवान जी भाई द्वारा बनाए गए इस चिड़ियाघर को देखने के लिए लोग गाँव के बाहर से आते हैं और इसके डिजाइन को देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। दोस्तों, इस चिड़ियाघर के बारे में आपका क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। ऐसे ही वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब